हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जीनियस कंप्यूटर क्लास। तो फ्रेंड्स, आज आपको इस वीडियो में कुछ नया सीखने को मिलेगा। अच्छा। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने विंडो में साउंड इफेक्ट को ऐड कर सकते हैं। बस आपको कुछ सिंपल स्टेप को फॉलो करना है और आपके विंडो में भी साउंड इफेक्ट ऐड हो जाएगा। यही नहीं, अभी और सुनिए। तो बने रहे मेरे वीडियो के साथ। और आपने अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मुझे कमेंट कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए बिना देर किए हुए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें अपने डेस्कटॉप पे ही रहना है। उसके बाद हमें यहाँ पर राइट क्लिक करना है और आपको सबसे नीचे वाले ऑप्शन पर आ जाना है, पर्सनलाइज पे। ठीक है। और उसके बाद आपके सामने ये विंडो ओपन होगी। उसके बाद आपको यहाँ थीम्स पे आ जाना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ मिलेगा एडवांस साउंड सेटिंग का, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगी। ठीक है फ्रेंड्स, और आपको सिंपली यहाँ से मिनिमाइज़ वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेना है। तो फ्रेंड्स, मेरा मिनिमाइज़ ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है। आप चाहे तो कोई और भी आप सर्च करके उस साउंड इफेक्ट को डाल सकते हैं। तो मैं एक एग्जांपल के तौर पे आपको मैं मिनिमाइज़ का साउंड इफेक्ट कैसा लगता है मैं उसको बताता हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ जो साउंड दिख रहा है, सिंपली आपको यहाँ पे आ जाना है और आपको कोई भी एक साउंड यहाँ से चूज़ कर लेना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ विंडो अनलॉक के साउंड को चूज़ करता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे टेस्ट कर लेना है ये साउंड कैसा है। ये कुछ इस तरह का है। उसके बाद आपको यहाँ सप्लाई कर देना है और यहाँ से आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, हमारा साउंड इफेक्ट मिनिमाइज वाले ऑप्शन पे सेव हो चुका है। तो चलिए उसे हम टेस्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल मेरा ये MS वर्ड ओपन है। अब जैसे मैं इसे मिनिमाइज करूँगा तो आपको साउंड इफेक्ट सुनाई पड़ेगा। तो देखिए। तो फ्रेंड, देखा आपने? मैं एक बार और करके आपको दिखाता हूँ। तो इस तरह आप साउंड इफेक्ट को ऐड कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच।